अरे बच्चों, कितनी बड़ी खिलौने की दुकान। अरे भाई साहब, कितने खिलौने हैं। ट्रैक्टर भी है, जेसीबी भी है। अरे भाई साहब, यहाँ तो बहुत सारे खिलौने हैं। अरे रेसिंग बाइक कार भी है यहाँ पे, तो बहुत सारी रेसिंग कार भी है। अरे इसमें चॉकलेट वाला डब्बा दिखता है ये तो। अरे पुलिस वाली गाड़ी भी दिखती है। अरे ट्रेन भी दिखती है। अरे बच्चों, बहुत सारे हैं इधर तो। ट्रैक्टर ही ट्रैक्टर, ट्रैक्टर ट्रैक्टर, ट्रैक्टर ट्रैक्टर। अरे भाई साहब, बहुत सारे खिलौने हैं यहाँ तो। देखो गाइस, कितने खिलौने हैं बच्चों, कितने खिलौने हैं। इधर इंजन भी है। अरे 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 बच्चों, क्यों रो रहे हो तुम? क्यों रो रहे हो बच्चों? क्यों? अरे चुप रहो, चुप रहो, चुप रहो। क्यों रो रहे हो? हमारे हल्कू और आयरन मैन खड्डे में गिर गए। खड्डे में गिर गए? हाँ। कौन से वाले में? इस वाले गड्ढे में। अरे बाप रे, इस वाले गड्ढे में? हाँ। इसमें तो सांप भी दिखते हैं। हाँ। अरे भाई साहब, अब कैसे निकालोगे इनको? हम इस गड्ढे को भरेंगे और करें लाके इनको निकालेंगे रस्सी से। रस्सी से निकालोगे? हाँ। अरे भाई साहब, मतलब जेसीबी से आप इन। अरे तुम्हारे पास तो ट्रक भी दिखते हैं। हाँ। ये ट्रक, इन ट्रक से भरोगे इस गड्ढे को? हाँ। अरे भाई साहब, इसमें तो पानी भी है। अरे भाई साहब, इसमें तो बहुत सारे सांप भी दिखते हैं। सांप ने खा लिया दिखता है इसको, आयरन मैन को। सांप ने? हाँ। अरे भाई साहब, मतलब आपको क्या चाहिए फिर इसको भरने के लिए? जेसीबी। जेसीबी? हाँ। ट्रक तो आपके पास है दिखता है। हाँ। आपको भी चाहिए जेसीबी? हाँ। आप भी भरोगे इसको? हाँ। और छोटू, तुम्हें क्या चाहिए? मेरे को है ना, एक है ना, ये बड़ा सही है। ट्रैक्टर चाहिए तुम्हें? निशु भाई वाला? हाँ। अरे भाई साहब, निशु भाई वाला ट्रैक्टर आपको देंगे। ओहो, आपके पास भी तगड़ा वाला डंपर दिखता है। भाई साहब, कितना प्यारा डंपर है इन दोनों बच्चों के पास में। आप इसमें गारा भरोगे? हाँ। कहाँ से लाओगे गारा? हम वहाँ से लाएंगे। वहाँ से लेके आओगे? हाँ। किससे खोदोगे गारा को? किससे भरोगे इसमें? जेसीबी से। जेसीबी से? हाँ। तुम्हें जेसीबी चाहिए? हाँ। ठीक है, जेसीबी तो बहुत महंगी आती है बच्चों। नहीं, हमें चाहिए। अरे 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 बच्चों, अरे बच्चों, मैं दिला दूंगा आपको जेसीबी। ठीक है। मेरा भी काम करोगे? हाँ। मेरे भी एक गड्ढा बनना, वहाँ ले चलोगे आपके डंपर को? हाँ। ठीक है, हम जेसीबी दिलाते हैं, फिर इनको निकालते हैं। हाँ। इसमें तो सांप भी रहते दिखते हैं। हाँ। बहुत सारे सांप है क्या इसमें? हाँ। अरे भाई साहब, ये देखो भाई साहब, गाइस, मैं पकड़ लूं क्या? हाँ। काटेंगे तो नहीं मुझे? नहीं। अरे भाई, अरे अरे भाई साहब, सांप है इसमें तो बहुत सारे। हाँ। अरे भाई साहब, अरे अरे, ये हैंडपंप भी दिखता है। हाँ। चलता है क्या ये? हाँ। चलता है? हाँ। अरे भाई साहब, मस्त वाला हैंडपंप है। चलो ठीक है, मैं आपको जेसीबी दिलाता हूँ ना। ठीक है, आ जाओ, मैं जेसीबी दिलाता हूँ। तो बच्चों, कितने खिलौने हैं यहाँ पे। इनमें से जेसीबी चाहिए तुम्हें? ये वाली? हाँ। कितनी प्यारी जेसीबी है। तुम्हें भी पंकज जेसीबी चाहिए? हाँ। कौन सी वाली चाहिए इनमें से? ये वाली। ये वाली? हाँ। तुम्हें? ये वाली। ये वाली? हाँ। छोटू, तुम्हें क्या चाहिए? मेरे को निशु भाई वाला ट्रैक्टर? ट्रॉली भी चाहिए? हाँ। ठीक है, आपको ट्रॉली और ट्रैक्टर दे देंगे। आप ट्रॉली और ट्रैक्टर ले। आप जेसीबी ले लो, एक जेसीबी ले लो। आप जेसीबी ले लो, ये वाली आप ले लो, और ये वाली आप ले लो। रुको रुको रुको, आप यहाँ पर खड़ी कर दो जेसीबी। जेसीबी खड़ी करो यहाँ पे। जेसीबी खड़ी कर दो। बच्चों को दिखा देते, इंजन भी है पानी वाला। और ये भाई साहब, यहाँ पे तो गाय और ये घोड़े भी दिखते हैं। अरे ये क्या है? ये क्या चीज है? डॉग दिखती, अरे वो डक दिखती है। देखो गाइस, हल भी है ट्रैक्टर के। और अरे भाई साहब, ये क्या मशीन है? चलती क्या है? हाँ, पानी फेंकने वाली मशीन है। और ये भाई साहब, पानी फेंकने वाली मशीन है। ये देखो गाइस, चल रही है मशीन है। और ये भाई साहब, हेलीकॉप्टर भी दिखता है ये तो। हाँ। उड़ता है क्या ये? हाँ। कहाँ पे? आसमान में। आसमान में? हाँ, लेकिन इसका रिमोट नहीं है हमारे पास। क्यों नहीं है, हम इसका रिमोट लाना भूल गए। लाना भूल गए? हाँ।
ठीक है, आपको रिमोट भी दिल जाएगा, यहाँ पे रख देते हैं। इससे पहले आप अपना काम कर लीजिए, आप भी ट्रैक्टर ले लीजिएगा ना, ठीक है। आप ले जा रहे हो वहाँ पे? हाँ। अरे भाई साहब, पीछे बांध के ले जाएंगे। इसके पीछे बांध के ले जाओगे? हाँ। अरे पंकज को तो बड़ी वाली मिली दिखती है। पंकज तुम्हें तो जैसी भी बड़ी वाली मिली क्या? हाँ। अरे भाई साहब, तुम्हारे तो ट्रक भी मस्त वाला है। मेरे इससे बड़ा है। इससे बड़ा है हाँ। तुम्हारे? अरे इसके पास भी जेसीबी तगड़ी वाली है, ट्रक भी मस्त वाला है। अरे गाइस, कितने अच्छे अच्छे ट्रक है इन लड़कों के पास। देवेश के पास ट्रैक्टर है। इस गड्ढे को भरेंगे ये वहां से मिट्टी लेके। हाँ। इसमें हल्कू गिर गया, आयरन मैन गिर गया, इसमें सांप भी है बहुत सारे। हाँ। अरे भाई साहब, क्या कर रहे हो तुम? हम इसको बांध रहे हैं। इसको बांध रहे हैं? हाँ। जल्दी बांधो, फिर चलते हैं अपन गारा भरने। ठीक है। ठीक है, जल्दी चलो। पंकज चलाने के लिए रेडी हो गए क्या? हाँ। और ये भाई साहब, तुम्हारा तो ट्रक भी मस्त वाला दिखता है। हाँ। जेसीबी बड़ी वाली है। हाँ। इसमें सारी मिट्टी भर लाओगे? हाँ। और तुम्हारे में? मिट्टी पूरी में आ जाएगी, मेरे में पूरी में आ जाएगी। हाँ। तुम्हारे भी ट्रक मस्त वाला है। चलो आप रवाना करो फिर तुम जल्दी से। अरे भाई साहब, मजा आ गया भाई साहब। धीरे धीरे चलो पंकज, आप भी चलो, साथ साथ चलाओ, साथ साथ चलाओ दोनों। अरे भाई साहब, प्रीतम तो चल रहा है, उसकी गाड़ी मस्त है। अरे भाई साहब, पंकज वाला ट्रक भी चल रहा है, धीरे धीरे पंकज वाला ट्रक भी चल रहा है। देखो गाइस, दोनों बच्चे चला रहे हैं ट्रक। अरे भाई साहब, ट्रक चला लिए इन्होंने। यहाँ से भरोगे मिट्टी? हाँ। देखो पंकज का ट्रक कितना मस्त लग रहा है। पंकज का ट्रक देखो कितना मस्त लग रहा है। यहाँ से भरोगे मिट्टी? हाँ। भरो खोलो जेसीबी कैसे, एक डंपर भरो दोनों ना। देखो कितने प्यारे दोनों बच्चों के पास में। अरे बच्चों, जेसीबी से भर रहे हो क्या? हाँ। ठीक है, आप भर के दिखाओ। अरे भाई साहब, देखो बच्चों, दोनों बच्चे भर रहे हैं जेसीबी से। कितना प्यारा है, जेसीबी से भर रहे हैं दोनों बच्चे। मजा आ रहा है? हाँ। उसको भरोगे गड्ढे को? हाँ। जेसीबी मस्त वाली दिखती है तुम्हारे पास तो। हाँ। देखो पंकज की जेसीबी कितनी प्यारी है। पंकज ही भर रहा है। अरे पंकज, अरे पंकज, अरे भाई साहब, वाह। भर गए? हाँ। थोड़े से खा लिए? हाँ। और ये बच्चों, और ये देखो गैस भरने वाले हैं इनके डंपर। प्रीतम तुम्हारा तो भर गया दिखता है। हाँ। पूरा ही भर गया। हाँ। मैं यहाँ पर ही छोड़ूंगा जेसीबी को। क्यों? यहाँ और भरने आएंगे ना, तो फिर वहाँ से लाना नहीं पड़ेगा। अरे भाई साहब, बहुत ही समझदार हो। देखो कितना प्यारा डंपर है इनका तो। तुम्हारे भर गया पंकज? हाँ। भर गया? हाँ। आप भी जेसीबी यहीं छोड़ोगे? हाँ। कोई चोर ले जाएगा तो? नहीं ले जाएगा। नहीं ले जाएगा? हाँ। ठीक है, छोड़ दो, आप चलो, जल्दी चलते हैं। धीरे धीरे चलाओ, आगे पीछे चलाओ, धीरे धीरे। देखो पंकज का कितना प्यारा चल रहा है, धीरे धीरे चल रहा है। देखो क्या है। पंकज का दोनों का आगे पीछे चल रहा है। आगे पंकज का है, पीछे प्रीतम का है। अरे भाई साहब, रुको। अरे यहाँ इसमें डालोगे तुम? हाँ। इनको निकाल दे पहले। हाँ। हाथ से निकाल दे। हाँ। देखो ये गिर गया था हल्कू को यहाँ रख देते हैं अपन। आयरन मैन को भी निकाल देते हैं। और सांप खाने वाला था इसको, तो इसको भी यहाँ निकाल देते हैं। फिर इन डंपरों को डालेंगे इसमें। हाँ। और ये सांप भी निकाल दें। और ये भाई साहब, इतने सांप है, इनको फेंक देते हैं वहाँ पे। ठीक है पंकज, आप पहले प्रीतम आप ट्रॉली करो इसको। पीछे लाओ, चलने दो। अरे भाई साहब, धीरे धीरे। अरे डाला भी खुलता है। अरे भाई साहब, अरे देखो गिर गया, मिट्टी गिर गई पूरी इसमें। अरे भाई साहब, अब आगे लो, आपके को चलने दो अब आगे।
आप डालो अब इसमें। और ये पंकज का पूरा गिर गया। ठीक है, अब कल भरेंगे। हाँ हाँ बहुत है। हाँ ठीक है। हाँ और इधर निकल गए हल्को हल्को सब निकल गए। ठीक है। हाँ। अब इधर इधर अब जेसीबी लेके आ जाओ, आप यहाँ पे रख देते हैं जेसीबी वापस। देखो गाइस, इंजन हमारे पास बहुत सारे ट्रैक्टर भी है। अरे ये तो छोटी छोटी कुर्सियाँ दिखती है। इसमें हल्कू बैठता है, इसमें हल्कू बैठता है ना, इसमें हल्कू बैठता है। देखो 3 कुर्सियाँ। और ये जो है वो रेतिना बैठने की वो है स्विमिंग पूल में। देखो कितने प्यारे अंडे हैं यहाँ पे। हमारे पास कितने ट्रैक्टर, 1 ट्रैक्टर, 2 ट्रैक्टर, 3 ट्रैक्टर, 4 ट्रैक्टर। अरे ये तो नीसू भाई वाला ट्रैक्टर दिखता है। ये तो नीसू भाई वाला ट्रैक्टर है। देखो गाइस, अरे ये बड़ा वाला ट्रक भी है, एक वो ट्रक है। अरे भाई साहब, अपने पास रेसिंग कार भी है और ट्रेन भी दिखती है अपने पास तो। अरे भाई साहब, बहुत बहुत सारी चीजें अपने पास। लिया है जेसीबी। हाँ ठीक है। हाँ अब आप मिट्टी अब जेसीबी से और ज्यादा मिट्टी भर के लाओगे। हाँ। कितने की लाए थे आप ये? 100 रुपए की। 100 रुपए की। हाँ। अरे ट्रक 5-5 हजार के। आप क्या कर रहे हो देवेश? क्या खेल रहे हो? देखो गाइस, इस कुएं में से इस पानी आता था यहाँ पे, ढोंग ढोंग ये चलता था। और ये आयरन मैन गिर गया था यहाँ पे। ये दोनों के बीच में फाइट हो गई थी ना, इसलिए गिर गया था पानी में ये। देखो बच्चों, देखो कितने प्यार। और ये भाई साहब, ट्रक भी मस्त वाले हैं आपके पास तो। और डाल दोगे इसमें? हाँ ठीक है, और भर के ले आओ। ठीक है। ठीक है, आज इतना ही। हाँ बाय बाय बोल दो। बाय बाय दोस्तों। कमेंट करना, हमारे को सपोर्ट करना। अब हमें ना आपको एक खिलौना देंगे, आपको डंपर भी देंगे। देखो बच्चों, प्रीतम, हमारे ये वीडियो को लाइक करना। आपका नाम क्या है? प्रीतम। आपका? पंकज। आपका? देवेश। देवेश। आप डेली वीडियो बनाते हैं यहाँ पे? हाँ। अरे भाई साहब, मजा आ गया। ठीक है, बाय बाय।